देव माइक्रोवेव ओवन। अभी हम चालू करेंगे। चालू किया, प्लग लगाया, कोई ऑप्शन नहीं। टाइमर हमने घुमाया है इसमें। हाई पे कोई ऑप्शंस नहीं, लाइट नहीं आ रहा, कुछ नहीं आ रहा। चेक करते खोल के इसमें प्रॉब्लम क्या है। हमने खोल दिया इसका पत्रा, इसका मोटर जाम। चेक करेंगे इसका फ्यूज सही है या खराब। इसका फ्यूज खराब हो चुका है। हम एक तार बांधेंगे इसको। हमने मैग्नेट्रॉन का वायर कैपेसिटर को हमने अलग किया है। अभी शॉर्टिंग क्या है पता नहीं, अभी लगाने के बाद मालूम पड़ेगा। जैसे हमने प्लग लगाया वैसे शॉर्ट हो गया है। अभी हम फ्यूज को ऊपर से लगाएंगे। हमने इसमें एक तार लगाया है। हमने सब मैग्नेट्रॉन का वायर भी हमने निकाल दिया है अभी इस वक्त। अभी हम चालू करके चेक करते हैं। इसका मतलब इसका ट्रांसफार्मर शॉर्ट है, ट्रांसफार्मर की वजह से फ्यूज उड़ रहा है। अगर ट्रांसफार्मर अगर मैं कनेक्ट करूँगा तो इसका मोटर ऑपोजिट चेक दिखाते। ट्रांसफार्मर इसका शॉर्ट है। क्या बात, अभी फ्यूज उड़ जाएगा। इसका ट्रांसफार्मर शॉर्ट है, ट्रांसफार्मर की वजह से फ्यूज उड़ रहा है। ट्रांसफार्मर ख़राब है इसका। तो इस तरह से हमने चेक किया है, सब अलग अलग करके हमने चेक किया पहले, ताकि प्रॉब्लम किस में मालूम पड़ जाए। तो इसका ट्रांसफार्मर मेन ख़राब है। ट्रांसफार्मर चेंज करने के बाद उसका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। एस्टीमेट पास होगा तो हम उसको रिप्लेस करेंगे, नहीं तो कुछ नहीं करेंगे। तो इस तरह से हमने चेक किया। थैंक यू फॉर द वॉचिंग वीडियो।